आज लेकर आए हैं एनिमल फैक्ट जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो के एंड तक बने रहिए मेरे साथ। क्या आपको पता है वेल की उल्टी का इस्तेमाल कहाँ होता है? वेल की उल्टी का इस्तेमाल परफ्यूम बनाने के लिए किया जाता है। एम्बरग्रीस से बने परफ्यूम की खुशबू लंबे समय तक बनी रहती है। क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा पक्षी भी है जो पढ़ा लिखा है जिसका नाम पक है। यह 1995 से ही गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में जगह बनाए हुए हैं। क्या आप जानते हैं बतख के बच्चे पैदा होने के 10 मिनट बाद किसी को देख ले तो वो उसी को माँ समझने लगती है। शुतुरमुर्ग के पैरों में इतनी ताकत होती है कि वह अपने पैरों से शेर को कुचल सकती है। म्यूजिक से प्यार किसे नहीं है, पर क्या होगा यदि किसी जानवर को म्यूजिक से प्यार हो जाए? जी हाँ, गाय के दूध निकालते समय यदि गाय को म्यूजिक सुना दी जाए तो वो हर रोज़ की तुलना में अधिक दूध दे सकती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।